एक छोटा सा बंदर रोज जंगल में अकेला बैठा रहता था। सब उस पर हंसते थे, इसलिए वो बहुत उदास था। एक दिन जोर की बारिश हुई। बंदर ने एक भैगा हुआ चिड़िया का बच्चा देखा जो कांप रहा था। बंदर ने उसे अपनी बाहों में ले लिया और एक दरख्त के नीचे पुनः दी। बारिश रुकी तो चिड़िया उड़ गई, मगर जाते जाते उसने खुशी से चहचहाकर बंदर का शुक्रिया अदा किया। पहली बार बंदर के दिल में सुकून आया और वो मुस्कुरा दिया। सब नेकी कभी जाया नहीं जाती।